हेलो गाइस, मैं हूं कृष्णा। आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल कृष्णा कुमार राजवाड़े में। तो मैं इस बार लेके आया हूं जो हमने बनाया था बॉक्स, उसको कंप्लीट करेंगे आज। तो चलिए मेरे वीडियो में बने रहिए, और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और शेयर भी कर दें। थैंक यू। देखिए गाइस, इसमें मैंने छोटे छोटे कीलो का इस्तेमाल किया है, ताकि आप भी इसमें छोटे छोटे कीलो का इस्तेमाल करें ताकि ये फटे ना। ये ज़्यादा मोटी प्लाई नहीं है, इसलिए पतले कीलो का इस्तेमाल करें, ज़्यादा बड़ी नहीं होना चाहिए, जिससे बाद में आवाज़ करने लगती है ज़्यादा बड़ी होने से या मोटी होने से। देखिए इसमें मैंने 3-3 इंच के स्पीकर लगाए थे, ये देखिए। इसमें अच्छे से ग्लू लगा दिया ताकि एयर टाइट हो जाए। मैंने बीच वाले 2 सेंटर स्पीकर्स पे एयर टाइट के लिए डबल साइड टेप का यूज़ किया है। चलिए आगे वीडियो में देखते हैं। देखिए गाइस, मैंने इसको अच्छी तरह ग्लू से चिपका लिया ताकि एयर बाहर ना निकले, और इसमें मैंने डबल साइड टेप का यूज़ किया है। चारों तरफ मैंने स्पीकर डबल साइड टेप का लगा दिया ताकि एयर पास ना हो। अगर एयर पास नहीं होगी तो अच्छी क्वालिटी आएगी स्पीकर की, जिससे सुनने में अच्छा लगेगा। इसलिए आप भी इसे एयर टाइट कर दें हर तरफ से, और इंक्लोज़र में ऐसा इंक्लोज़र लगाएं ताकि अच्छा बेस आए, ज़्यादा बड़ा ना छोटा। स्पीकर के हिसाब से आप लगाएं इसमें बेस इंक्लोज़र। देखिए इसमें पीछे साइड मैंने वायर निकाल दिया 2 स्पीकर। इसमें 4 स्पीकर लगाए हैं, जिसमें 2 स्पीकर के एक वायर, फिर 2 स्पीकर के एक वायर, जिसमें मैंने 2
दो स्पीकर करके एक वायर निकाल दिया है। तो चलिए गाइस, वीडियो में बने रहें और आगे बढ़ते हैं। ये देखिए गाइस, ये मैंने कंप्लीट कर दिया है। यार ये बहुत भारी है, बहुत वेट है इसका, 5-6 kg होगा। 4 स्पीकर लगाए हैं मैंने इसमें 3-3 इंच के। ये स्पीकर मैंने वूफर से निकाले हैं, आपको भी कहीं मिल जाएंगे वूफर, पुराने वूफर में देखिएगा या मार्केट से परचेज़ कर लीजिएगा। तो इसमें मैंने 4 इंची का सबवूफर लगाया है, देखिए अंदर से भी, बाहर से दिख रहा होगा। इसका मैंने PVC पाइप लगाया था इसमें, और इसको टाइट करने के लिए मैंने इसका जो बुरादा निकला था ना, उसी को लगा दिया था ग्लू के सहायता से। इसमें देखिए स्क्रू लगा दिया था, ताकि इसको मैं खोल कर अगर वूफर ख़राब हो रहा है तो उसको मैं चेंज कर सकूँ। इसमें मैंने स्क्रू नहीं लगाया क्योंकि ये छोटे छोटे स्पीकर्स हैं, इसको हम बाहर से निकाल सकते हैं। पीछे साइड मैंने छेद किया है, इसमें से हम वायर निकालेंगे। मैं गांव में था, इसको बनाया था गांव में, जिससे मेरे को पीछे साइड का वो क्या बोलते हैं जिसमें कनेक्ट करते हैं वो नहीं लगा पाया, इसलिए मैंने ऐसे निकाल दिया है। अभी मैं यहाँ आ गया हूँ तो ख़रीद के लगा लेंगे। ये भी मैंने गांव में बनाया था, तो ऐसे जुगाड़ के लिए बना लिया है, अभी इसको बाद में देखेंगे। तो चलिए आगे से इसको देखते हैं कैसा लगा। पहले यहाँ देखिए, इसके लिए भी मैंने एयरपोर्ट बना दिया है। ये मैंने पाउडर के डिब्बे से बनाया है, मेरे को ज़्यादा छोटा मिला नहीं, गाँव में था। चलिए गाइस, तो मैं एक बार फिर से कहता हूँ, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, लाइक शेयर और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे मेरे नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो कुछ ऐसा दिखता है बनने के बाद। चलिए इसको नेक्स्ट वीडियो में चेक करेंगे। थैंक यू। सो गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़रा सपोर्ट करें। मैं इस चैनल पे नया हूँ दोस्तों, प्लीज़, तो आपका भी सपोर्ट मुझे चाहिए। थैंक यू वीडियो देखने के लिए।